डर रहा है क्यों? कूद जा मिट्ठू। अब बता कहाँ जाएगा? बैठ गया ऊपर जाके। बोलता होगा हमको परेशान कर रहे हैं इन लोग। आ जाओ मिठुआ। इसका जुबान में कुछ होया हुआ इसलिए नहीं खाता है ना। जुबान खोल, मुंह खोल, मुंह खोलना। इसको भी बैठा दे ना। वो बैठे सकते ना बैठो, ना बैठो, गिर जीता गिर जीता गिर जीता। नहीं गिरेगा। क्या सोच रहा है? वो शेर है। मिट्ठू आ जाओ। उतार